Hello everyone, welcome to Study Life. This is the third lecture of control and coordination, and we are understanding the different systems. We are understanding nervous system, we are understanding how the structure of neuron is. So until the previous module we have covered entire thing, everything about neuron. In this module we will have to cover what is called as the human nervous system. Yes, my dear students, now when we talk about human nervous system basically is consisting of three major parts, as you can see here. Now the very first part is what is called as a central nervous system, which is also called as CNS. So isko hum log likh sakte hain central nervous system. Yes, second is called as the PNS, which is called as the peripheral nervous system. You must have studied all of these things in the lower classes. So peripheral nervous system, and ANS stands for autonomic nervous system. अभी हम लोग को क्या पढ़ना है, अभी हम लोग को सबसे पहला CNS के बारे में पढ़ना है, दैट इज सेंट्रल नर्वस सिस्टम. नाउ जब भी हम लोग सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बारे में बात करते हैं तो मेनली दो चीज़ें हमको ध्यान देनी है. सबसे पहला एक आता है उसके अंदर ब्रेन, एंड दूसरा इज वॉट इज कॉल्ड स्पाइनल कॉर्ड. नाउ स्पाइनल कॉर्ड विल बी अंडरस्टैंडिंग इन द सब्सिक्वेंट लेक्चर्स. टूडे लेट्स अंडरस्टैंड द एंटायर स्ट्रक्चर ऑफ द ह्यूमन ब्रेन. नाउ वेन वी टॉक अबाउट ह्यूमन ब्रेन इज एनक्लोज्ड skull, right? This is the skull, and the skull in biology or in scientific terms is called as cranium. Dear students, so cranium is the covering which is protecting the brain. Now only cranium ya ye jo skull hai kya yahi protect kar raha hai? The answer is no. There are multiple layers, and these layers are also responsible for protection of the brain. So therefore, when we talk about protection, when we talk about the brain, apart from cranium or apart from skull, there are also three more layers जिसके बारे में हमको बात करना ज़रूरी है. Collectively, उन layers को आप बोलते हो meninges. Very, very important. Meninges. Meninges तीन important layers में divided है. Now, left side में you have a diagram in front of you. So now, let's first understand what is the first layer, which is called as a dura mater. Now dura mater is very, very tough and non-vascular, students. What do you mean by non-vascular? Non-vascular meaning that it does not have a blood supply. Okay, उसके पास blood vessels नहीं होते, उसके पास उसका खुद का blood supply नहीं है, and it is separated from the second layer with the help of one little small space which is called as the subdural space. Subdural space. Now, subdural space is the area or a region which separates the first layer, which is called as the dura matter, with the second layer, which is called as the arachnoid matter. So, मान लो ये dura है और इधर second layer है जो जिसको आप बोलते हो arachnoid. So, इन दोनों के बीच में there is a small space which is called as the subdural space. ऑलवेज रिमेंबर, जब भी हम लोग ह्यूमन बॉडी के बारे में बात करते हैं, और कभी भी अगर आप कैविटी के बारे में सुनते हो या फिर एक हॉलो एम्प्टी स्पेस के बारे में सुनते हो, दैट स्पेस इज नेवर एम्प्टी. ओके, इट इज ऑलवेज फिल्ड विद सम और द अदर टाइप ऑफ फ्लूइड, एंड दैट फ्लूइड विच इज नाउ प्रेजेंट इन द सब ड्यूरल स्पेस इज वॉट इज कॉल्ड एज सीरस फ्लूइड. यस, सो ड्यूरा मैटर का तो बात कर लिया. सेकेंड टॉपिक के बारे में हम लोग बात करते हैं, इज कॉल्ड द एरेक्नॉइड मैटर. नाउ एरेक्नॉइड मैटर, एज यू कैन सी, इट इज द मिडल मोस्ट लेयर, एंड अगेन इट इज नॉन वैस्कुलर. इट ऑल्सो डजेंट हैव एनी ब्लड सप्लाई. इट हैज अ वेब लाइक अपियरेंस. कैन यू सी दिस? कैन यू सी हियर? लुक एट द डायग्राम स्टूडेंट्स. कैन यू सी अ वेब लाइक अपियरेंस? Work is created. So arachnoid matter का जो appearance है, that is web-like. Again, arachnoid matter और next layer के बीच में वापस space है, and that space is called as subarachnoid space. Now again, this space is also filled with some fluid which is called as CSF. Last lecture में हम लोगों ने CSF के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था. CSF stands for cerebrospinal fluid. In this lecture, we will be understanding CSF in more details. But CSF से वो पूरा layer भरा होता है. Third layer जो है, which is called as the pia mater or pia mater. Now it is the innermost layer. Can you see this? This orange layer. This is the innermost layer, and it is highly vascular. So this is one distinguishing feature between the meninges layers. Okay? Distinguishing features. Distinguishing feature मतलब क्या कि जो दो लेयर से अलग है, बिकॉज दोनों लेयर नॉन वैस्कुलर थे, बट ये लेयर के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इट इज़ हाईली वैस्कुलर, मतलब इट विल हैव अ ब्लड सप्लाई.
And this layer is in close contact with the CNS, because directly now brain is attached. You can see here, this is the brain, this is the brain. So direct connection hai with the brain. Yes. Now, when we talk about CSF, okay, because it is present in the subarachnoid space. So what is the basic function of the CSF? How the CSF looks? वो भी हमको समझना है. तो CSF is a lymph like, it is a fluid like, which is secreted by one type of a tissue or a area which is called as the choroid plexus. You must remember this, very very important. Okay, it is secreted by the choroid plexus, and it iske na locations do hai, primarily do jagah pe ye present hota hai. Ek hai ventricles and dusra hai central canal of the spinal cord. Okay, now what is central canal, where is it present, what is the function, we will understand jab hum log spinal cord ke bare mein baat karenge. But abhi hum log samajh lete hai ventricles. ब्रेन के अंदर ना गाइस कुछ कुछ जगह पे ना हॉलो स्पेसेस है. ओके, मैं उसका डायग्राम आपको बताऊंगा. सो ब्रेन के अंदर कुछ कुछ जगह पे हॉलो स्पेसेस है, और वो जो हॉलो स्पेसेस प्रेजेंट है ना, उसको आप बोलते हो वेंट्रिकल्स. सो अगेन हॉलो स्पेसेस है, मतलब वो खाली रहने वाले हैं नहीं, मतलब डेफिनेटली उधर भी कोई ना कोई फ्लूइड प्रेजेंट है. एंड दैट फ्लूइड विच इज प्रेजेंट इन द वेंट्रिकल्स इज वॉट इज कॉल्ड एज द सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड. So, cerebrospinal fluid is secreted by one type of cells which are called as ependymal cells. Yes, ependymal cells are the cells which secretes the CSF. What is the basic function? The very basic function of the CSF is it will act as a shock absorber. Yes, सबसे पहले मतलब अगर मान लो ब्रेन को कोई अगर अचानक से झटका लगता है तो शॉक को एब्जॉर्ब करने का सबसे मेजर काम वो करता है. इट विल प्रिवेंट द ब्रेन फ्रॉम मैकेनिकल इंजरीज. अगर कुछ ब्रेन यू नो डायरेक्टली अगर आपका स्कल कहीं पे हिट हो जाता है, कोई वॉल को लग जाता है, कुछ कुछ हो जाता है, सो डायरेक्ट ब्रेन तक डैमेज इतना जल्दी नहीं पहुंचता, बिकॉज जो शॉक है, जो झटका मिला है, उसको सबसे पहला CSF ने एब्जॉर्ब कर दिया है. और साथ ही साथ CSF विल ऑल्सो मेक श्योर कि ब्रेन को कोई ज़्यादा डैमेज ना हो. ठीक है, इट ऑल्सो मेंटेन्स द कॉन्स्टेंट प्रेशर इन साइड द क्रेनियम. बिकॉज सी देर इज अ कॉन्स्टेंट प्रेशर बिकॉज इट इज कम्प्लीटली एनक्लोज्ड स्ट्रक्चर. सो देर फोर देर इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट प्रेशर विच इज मेंटेन्ड. एंड वो कॉन्स्टेंट प्रेशर मेंटेन करने का जिम्मेदारी भी CSF का होता है. यस, इट ऑल्सो हेल्प्स इन एक्सचेंज ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वेस्ट. न्यूट्रिएंट्स एंड वेस्ट को भी एक्सचेंज करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है. इट विल प्रिवेंट द ब्रेन फ्रॉम डेसिकेशन. नाउ व्हाट इज डेसिकेशन माय डियर स्टूडेंट्स? डेसिकेशन इज ड्राइंग ऑफ. ब्रेन को कम्प्लीटली हाइड्रेटेड रखने का काम CSF करता है. इट विल नॉट अलाउ द ब्रेन टू ड्राई ऑफ. कम्प्लीटली पानी अब्जॉर्ब हो जाएगा, कम्प्लीटली पानी निकल जाएगा, ऐसा कभी नहीं होगा. सो इट विल अलाउ, इट विल प्रिवेंट द ब्रेन फ्रॉम गेटिंग डेसिकेटेड. CSF इज हाईली अल्कलाइन फ्लूड. इसका pH ज़्यादा है. इसका स्पेसिफिक ग्रेविटी इज 1.005, ये आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड टोटल वॉल्यूम ऑफ CSF विच इज प्रेजेंट इन द एंटायर नर्वस सिस्टम इज अबाउट 100 to 120 ml. क्या सो 100 से 120 ml तक ही CSF प्रेजेंट है पूरे के पूरे CNS में. CNS जब मैं बात करता हूँ ना, जब मैं CNS का बात करता हूँ, मतलब दो ही जगह पे ये मेनली प्रेजेंट है. ठीक है, सबसे पहले ये प्रेजेंट है वेंट्रिकल्स में. ठीक है, वेंट्रिकल्स, और साथ ही साथ इट इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द सब एरेक्नॉइड स्पेस. ठीक है, एंड नेक्स्ट इट इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द सेंट्रल कैनाल. सेंट्रल कैनाल कहाँ पे? जैसे कि मैंने बताया, इट इज प्रेजेंट इन द स्पाइनल कॉर्ड. तो यही दो जगहों पे. एंड द टोटल वॉल्यूम विच इज प्रेजेंट इज अबाउट 100 to 120 ml. दिस इज द टोटल नंबर ऑफ वॉल्यूम विच इज टोटल वॉल्यूम विच इज प्रेजेंट इन द CNS. या नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द एग्जैक्ट ब्रेन, बिकॉज देखो हम लोगों ने स्कल के बारे में बात कर लिया, हम लोगों ने तीन अलग अलग लेयर्स के बारे में बात कर लिया है. अभी हम लोग को जानना है कि एग्जैक्टली ब्रेन के कॉम्पोनेंट्स क्या है, ब्रेन के पार्ट्स क्या है. सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड ब्रेन. ठीक है, जब भी हम लोग ब्रेन के बारे में बात करते हैं ना, ब्रेन गाइज इज डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स. आई होप यू आर एबल टू सी दिस चार्ट इन फ्रंट ऑफ यू. सो द वेरी फर्स्ट पार्ट ऑफ द ब्रेन इज कॉल्ड एज द फोर ब्रेन. The next is called as the midbrain, and the third is called as the hindbrain. ठीक है, तो forebrain is the frontal most part of the brain, midbrain is the middle, and the hindbrain is the back side. So three different parts of the human brain. ठीक है, forebrain के बारे में हम लोग जब बात करेंगे ना, तो forebrain खुद आगे तीन हिस्सों में divided है. एक है rhinencephalon, एक है टीलेंसेफेलॉन और एक है डायनसेफेलॉन. ठीक है, दीज वर्ड्स विल बी वेरी वेरी न्यूअर टू यू, बट तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स में ये फोर ब्रेन डिवाइडेड है. ठीक है, एक राइनेंसेफेलॉन है, टीलेंसेफेलॉन है एंड डायनसेफेलॉन है.
फोर ब्रेन जो है ना, फोर ब्रेन, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज प्रोज एनसेफेलॉन. ठीक है, फोर ब्रेन इज ऑल्सो कॉल्ड एज प्रोज एनसेफेलॉन. एंड जैसे कि मैंने बताया, राइन एनसेफेलॉन इज एक्चुअली कॉल्ड एज द ऑल्फैक्ट्री लोब. ठीक है सर, वॉट इज ऑल्फैक्ट्री लोब, हम लोग इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं. टील एनसेफेलॉन इज एक्चुअली द सेरिब्रम. ओके, एंड डायनसेफेलॉन इज डिवाइडेड फर्दर इंटू थ्री पार्ट्स. वन इज एपिथैलेमस, थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस. तो देखो कितना इलैबोरेट डिवीजन है, कितना इलैबोरेट डिवीजन है. तो मतलब क्या हो रहा है कि फोर ब्रेन है, फोर ब्रेन के अंदर उसके खुद के तीन पार्ट्स है. अभी खुद के जो तीन पार्ट्स ये प्रेजेंट है फोर ब्रेन के, ये तीन पार्ट्स के साथ साथ डायनसेफेलॉन के और तीन पार्ट्स हैं. ठीक है, सो फोर ब्रेन इज कॉल्ड एज प्रोजेंसेफेलॉन विच इज डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स. वन इज कॉल्ड एज राइन एनसेफेलॉन, टील एनसेफेलॉन, डायनसेफेलॉन. राइन एनसेफेलॉन इज ऑल्फैक्ट्री लोब, टील एनसेफेलॉन इज सेरिब्रम, डायनसेफेलॉन इज अगेन डिवाइडेड इंटू थ्री पार्ट्स, एपिथैलेमस, थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस. ठीक है, मिड ब्रेन के बारे में अगर हम लोग बात करें ना, मिड ब्रेन के बारे में अगर बात करें तो मिड ब्रेन दो चीज़ों में डिवाइडेड है. मिड ब्रेन इज ऑल्सो कॉल्ड एज मीजेंसेफेलॉन. कैसे याद रखोगे? MM. ठीक है, सो मीजेंसेफेलॉन दो हिस्सों में डिवाइडेड है. वन इज कॉल्ड एज क्रूरा सेरिब्री. ठीक है, इतना भी अगर आप याद रखोगे तो सफिशियंट है. एंड नेक्स्ट इज कॉल्ड एज कॉर्पोरा क्वाड्रेजेमिना. ठीक है, क्रूरा सेरिब्री एंड कॉर्पोरा क्वाड्रेजेमिना आर टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द मिड ब्रेन. हाइंड ब्रेन में अगर जाएंगे तो हाइंड ब्रेन इज कॉल्ड एज रोम्बेंसेफेलॉन. ओके, विच इज अगेन डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स. वन इज कॉल्ड एज मीटेंसेफेलॉन एंड माइलेंसेफेलॉन. सो माइलेंसेफेलॉन एंड मीटेंसेफेलॉन आर द नेम्स ऑफ द हाइंड ब्रेन के कॉम्पोनेंट्स. मीटेंसेफेलॉन दो हिस्सों में वापस डिवाइड करता है. वन इज कॉल्ड एज सेरिबेलम एंड पॉन्स वरोली और वरोलाई. एंड माइलेंसेफेलॉन इज एक्चुअली मेड्यूला ऑब्लॉन्ग गेटा. सो मतलब हाइंड ब्रेन में कितने कॉम्पोनेंट है? तीन. मिड ब्रेन में कितने कॉम्पोनेंट है? दो. फोर ब्रेन में कितने कॉम्पोनेंट है? तीन. सो मतलब टोटल इतना सारा कॉम्प्लेक्स नेचर है ब्रेन का, और हम लोग को हर एक पार्ट डिटेल में पढ़ना है. सबसे पहले हम लोग जानते हैं फोर ब्रेन के बारे में. ठीक है, फोर ब्रेन, द वेरी फर्स्ट रीजन इन द फोर ब्रेन इज द ऑल्फैक्ट्री लोब. नाउ ऑल्फैक्ट्री लोब इज प्राइमरीली रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेंस ऑफ स्मेल. प्लीज कीप दिस इन माइंड. ठीक है, स्मेल, स्मेल, ऑल्फैक्शन जिसको आप बोलते हो, द सेंस ऑफ स्मेल इज लुक्ड अपॉन बाय द ऑल्फैक्ट्री लोब. बट अगर ह्यूमंस का बात करो ना, इट इज हाईली हाईली रिड्यूस्ड. मतलब ज्यादा लॉन्ग डिस्टेंस तक ह्यूमन स्मेल नहीं कर सकते, अनलाइक डॉग्स. डॉग्स हैव अ वेरी गुड एबिलिटी ऑफ ऑल्फैक्शन और स्मेलिंग, यू मस्ट नो दिस. सो देयरफॉर ह्यूमंस के अंदर उतना अच्छा एबिलिटी नहीं है. एंड देयरफॉर ह्यूमंस के अंदर जो ऑल्फैक्टरी लोब्स है, जो ये स्मेल को डिटेक्ट करते हैं, वो काफी ज्यादा रिड्यूस्ड है. ठीक है, इट कंसिस्ट ऑफ टू इंपॉर्टेंट रीजंस. वन इज कॉल्ड एज ऑल्फैक्टरी ट्रैक. दिखता कैसे पता? दिस इज एन ऑल्फैक्ट्री बल्ब मान लो. ठीक है, तो इसका ऐसा, तो दिस इज अ ट्रैक. ठीक है, सो इसको आप बल्ब बोलते हो, इसको आप ट्रैक बोलते हो. टूगेदर इट इज कॉल्ड एज द ऑल्फैक्ट्री पार्ट ऑफ द फोर ब्रेन. सो विच इज कम्प्लीटली रिस्पॉन्सिबल फॉर द स्मेल. इट इज लोकेटेड समवेयर हियर, या समवेयर हियर, जो स्मेल को डायरेक्ट डिटेक्ट करता है एंड इट पुट्स इनटू द ब्रेन. So that is the you know, short and crisp information what we have about olfactory lobes. Now when we talk about cerebrum, now cerebrum ke bare mein agar main baat karu, accounts to about 85% of the total human brain. Jo 85% hai cerebrum ka hai, which is again divided into two parts. One is called as the right cerebral hemisphere and another is called as the left cerebral hemisphere. ठीक है, मतलब ये क्या है, कैसे है? सो इट इज समथिंग लाइक दिस. इफ आई वांट टू ड्रॉ दैट, सी आई एम लुकिंग द ब्रेन फ्रॉम द अपर साइड. ठीक है, मैं डायग्राम डेफिनेटली बताऊंगा आपको, बट अभी थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट क्लियर होने के लिए ये मैं ना ऊपर से देख रहा हूँ ब्रेन. ठीक है, ऐसा ऊपर से देख रहा हूँ. ठीक है, सो दिस रीजन इज कॉल्ड एज द राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर एंड दिस रीजन इज कॉल्ड एज द लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर. अभी ना आप देखोगे, अगर आपने एक चीज नोटिस किया कि मैंने ना बीच में थोड़ा गैप बना दिया है. ठीक, मतलब क्या, दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर जो है ना गाइस, वो एक साथ चिपके नहीं होते, वो थोड़ा सा सेपरेटेड होते, बट दे कनेक्टेड टू ईच अदर. ऐसा नहीं कि राइट अपना काम कर रहा है, लेफ्ट अपना काम कर रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता. दे आर कनेक्टेड टू ईच अदर विद अ शॉर्ट यू नो एरिया ऑफ थिक बैंड ऑफ नर्व फाइबर्स. नाउ दैट इज कॉल्ड एज कॉर्पस कैलोसम. Very important, very important.
मतलब क्या, द राइट सेरिब्रल हेमिस्फीयर एंड द लेफ्ट सेरिब्रल हेमिस्फीयर इज कनेक्टेड टू ईच अदर विद द हेल्प ऑफ कॉर्पस कैलोजम. यस माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ कॉर्पस कैलोजम क्या मेक श्योर करेगा कि दोनों जो लोब्स है सेरिब्रम के, जो दोनों एरियाज है, वो कोऑर्डिनेटिंगली फंक्शन कर रहे हैं. यू नो, ऑटोनॉमी नहीं है कि भाई राइट अलग काम कर रहा है, लेफ्ट अलग काम कर रहा है, ऐसा नहीं होगा. दोनों कोऑर्डिनेशन में काम करेंगे. बट यस, डेफिनेटली मैं यहाँ पे एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि जो राइट पार्ट होता है ब्रेन का, उसके सारे नर्व्स आर गोइंग टू द लेफ्ट साइड ऑफ द बॉडी. सो द राइट पार्ट ऑफ द ब्रेन कंट्रोल्स द लेफ्ट साइड ऑफ द बॉडी, एंड लेफ्ट के जो सारे के सारे न्यूरॉन्स हैं, जो नर्व्स हैं, वो सारे राइट की तरफ जा रहे हैं. मतलब इट कनेक्ट टू द राइट पार्ट ऑफ, इट इज कंट्रोलिंग द राइट साइड ऑफ द बॉडी. सो ये आपने बचपन में पढ़ा ही होगा, सुना होगा कि राइट लेफ्ट को कंट्रोल करता है, लेफ्ट राइट को कंट्रोल करता है, बिकॉज ऑफ दिस कॉर्पस कैलोजम. सो कॉर्पस कैलोजम क्या करते हैं, इंटरसेक्शन, तो इधर का नर्व्स लेके इधर जाता है, इधर का नर्व्स लेके इधर जाता है, देयर इज वन बीच में जंक्शन, एंड दिस जंक्शन इज कॉल्ड एज कॉर्पस कैलोजम. यस, ब्रेन हैज टू इंपॉर्टेंट लेयर्स माय डियर स्टूडेंट्स. वन, द आउटर मोस्ट लेयर इज कॉल्ड एज कॉर्टेक्स, द इनर लेयर इज कॉल्ड एज मेड्यूला. अगर आपने देखा होगा कोई भी ह्यूमन ऑर्गन अगर आप पढ़ते हो, तो जनरली आउटर लेयर को आप कॉर्टेक्स ही बोलते हो, मिडल सॉरी द इनर लेयर को आप मेड्यूला ही कहते हो. तो सिमिलर इट इज ऑल्सो एप्लीकेबल फॉर द ब्रेन. यस, नाउ दिस इज द एंटायर स्ट्रक्चर ऑफ द ब्रेन. अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, तो वो पहला क्लियर कर लेते हैं. सो द वेरी फर्स्ट थिंग व्हाट यू आर सॉ राइट नाउ इज व्हाट इज सेरिब्रम. या सेरिब्रम के बारे में बात किया, तो सेरिब्रम अभी ये पूरा हिस्सा है 85% का जो मैंने बात किया. साथ ही साथ मोस्ट इंपॉर्टेंट, एट द सेम टाइम हम लोग को ये भी समझना पड़ेगा कि जो कॉर्टेक्स है ना, इट कंसिस्ट ऑफ ग्रे मैटर. नाउ यू मस्ट बी क्वेश्चन व्हाट इज अ ग्रे मैटर, वी विल डिस्कस. मेड्यूला हैज व्हाट इज कॉल्ड एज अ व्हाइट मैटर. ठीक है, अभी आपने न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पढ़ा, ठीक है, हम लोगों ने न्यूरॉन का स्ट्रक्चर डिस्कस किया है. तो जो साइटॉन या सेल बॉडी होता है ना, वहाँ पे निसल ग्रेन्यूल्स होते हैं, अगर आपको याद रहेगा. ठीक है, राइबोप्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस न्यूरोट्रांसमीटर सिंथेसाइज करता है. सो वो जो निसल ग्रेन्यूल है ना, निसल ग्रेन्यूल की वजह से सेल बॉडी का कलर थोड़ा डार्क हो जाता है. ठीक है, एंड इट अपीयर्स टू बी ग्रेश, यू नो, लिटिल बिट. सो कॉर्टेक्स का जो हिस्सा है ना, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा साइटॉन्स है या काफ़ी ज़्यादा सेल बॉडी है, एंड बिकॉज ऑफ दैट कॉर्टेक्स इज ऑल्सो कॉल्ड एज ग्रे मैटर, बिकॉज उसका कलर थोड़ा डार्किश हो जाता है. एंड मेड्यूला को जो एक्सॉन्स है हमारे, एक्सॉन्स, सो एक्सॉन्स अपीयर टू बी व्हाइटिश इन कलर एज कम्पेयर टू द साइटॉन, एंड देयरफॉर मेड्यूला इज ऑल्सो कॉल्ड एज व्हाइट मैटर. सो मतलब आउटर लेयर हैज ग्रे मैटर एंड इनर लेयर इज कॉल्ड एज द व्हाइट मैटर. ये चीज़ मैं 10 बार आपको इसलिए बता रहा हूँ बिकॉज हमको ये चीज़ आगे काम आने वाला है. ठीक है, सो कीप इन माइंड दैट आउटर लेयर ऑफ द सेरिब्रम और द लेयर ऑफ द ब्रेन हैज व्हाट इज कॉल्ड एज द ग्रे मैटर, एंड जो इनर लेयर है इट हैज व्हाट इज कॉल्ड एज द व्हाइट मैटर. ओके माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ कैन यू सी दिस, ओके कैन यू सी दिस, ये जो एलिवेशंस आपको दिख रहा है क्या, ये देखो, कैन यू सी दिस एलिवेशंस. नाउ दिस एलिवेशंस व्हिच आर प्रेजेंट इन द ब्रेन आर व्हाट इज कॉल्ड एज द गायरस. ठीक है, गायरस, और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज द गायराय सिंगुलर. ठीक है, एंड कैन यू सी दिस डिप्रेशंस, कैन यू सी दिस डिप्रेशंस, दिस डिप्रेशंस आर कॉल्ड एज सल्कस और ऑल्सो कॉल्ड एज सल्काय. ठीक है, अभी क्यों जरूरी है, बिकॉज इट इज गोइंग टू इंक्रीज द सरफेस एरिया. ठीक है, ये क्या करने वाला, पता है, सरफेस एरिया को बढ़ाने वाला है. तो एलिवेशंस जो ब्रेन के हैं उनको आप गायरस बोलोगे, जो डिप्रेशन है ब्रेन का उसको आप सल्कस बोलते हो. तो टोटल मेरे पास ना 3 मेजर टाइप के सल्कस प्रेजेंट है जो ब्रेन को सेपरेट कर देते हैं. ठीक है, ब्रेन को जो सेपरेट कर देते हैं, ऐसे 3 मेजर सल्कसेस हैं मेरे पास. सबसे पहला है व्हाट इज कॉल्ड द सेंट्रल सल्कस व्हिच सेपरेट्स द फ्रंटल एंड द पैराइटल लोब. नाउ यू मस्ट बी आस्किंग व्हाट इज द पैराइटल लोब, व्हाट इज द फ्रंटल लोब. सो फ्रंटल इज दिस, ओके, फ्रंटल इज दिस. नाउ पैराइटल इज दिस रीजन. सो फ्रंटल और पैराइटल को जो सेपरेट करता है, इट इज कॉल्ड एज द सेंट्रल सल्कस. आई विल शो यू इन द डायग्राम वेयर द सेंट्रल सल्कस इज दिस. सेंट्रल सेपरेट कर रहा है, तो फ्रंटल लोब को एंड ऊपर वाले हिस्से को जो सेपरेट कर देता है उसको आप बोलते हो सेंट्रल सल्कस. पैराइटो ऑसिपिटल सल्कस और पैराइटल ऑसिपिटल सल्कस विल सेपरेट द पैराइटल लोब एंड द ऑसिपिटल लोब. द पैराइटो ऑसिपिटल सल्कस, आई होप यू कैन सी हियर. ठीक है सर, ऑसिपिटल कहाँ पे, पैराइटल तो यहाँ पे मैंने बता दिया, और ऑसिपिटल पीछे है. सो बीच वाला हिस्सा और पीछे वाले हिस्से को जो सेपरेट कर देता है उसको आप बोलते हो पैराइटो ऑसिपिटल सल्कस. और एक सल्कस है विच इज कॉल्ड एज अ लैटरल सल्कस. इट सेपरेट्स द टेम्पोरल लोब फ्रॉम द फ्रंटल एंड द पैराइटल. ठीक है, टेम्पोरल लोब मतलब क्या, दिस,
दिस वाला एरिया. सो इट इज सेपरेटिंग दिस रीजन फ्रॉम द फ्रंटल एंड द पैरेटल हिस्सा. सो मतलब तीन मेजर सल्कसेस. सल्कसेस क्या थे गाइस? दे आर द डिप्रेशंस. सो डिप्रेशंस मतलब क्या करेगा? ब्रेन को यू नो थोड़ा थोड़ा डिवाइड कर देगा. सो ऐसे तीन मेजर सल्कसेस हम लोगों ने देखे, सेंट्रल, पैरेटो ऑसिपिटल एंड लैटरल. सेंट्रल सल्कस क्या कर रहा है? तो इट इज सेपरेटिंग फ्रंटल एंड पैरेटल. पैरेटो ऑसिपिटल सल्कस क्या कर रहा है? तो इट इज सेपरेटिंग पैरेटल एंड ऑसिपिटल लोब्स. लैटरल सल्कस क्या कर रहा है? तो इट इज सेपरेटिंग द टेम्पोरल लोब फ्रॉम द फ्रंटल एंड द पैरेटल लोब. राइट. सो देयरफॉर दीज आर द थ्री डिफरेंट इंपॉर्टेंट सल्कस विच आर प्रेजेंट इन द ह्यूमन ब्रेन विच सेपरेट्स द ब्रेन इन टू थ्री डिस्टिंक्ट रीजन्स. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट द ब्रेन, वी ऑल्सो हैव टू अंडरस्टैंड द फंक्शनल एरियाज ऑफ द ब्रेन. फंक्शनल एरियाज मतलब क्या, कि कौन सा हिस्सा, कौन सा लोब ब्रेन का क्या फंक्शन करता है, ये भी तो जानना काफ़ी ज़रूरी है. सो नाउ व्हेन यू सी हियर, यू लुक एट दिस इमेज, फ्रंटल लोब इज जनरली एसोसिएटेड विथ रीजनिंग, प्लानिंग, पार्ट्स ऑफ द स्पीच, मूवमेंट, इमोशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग. सो फ्रंटल लोब जनरली ये चीज़ों में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है. टेम्पोरल लोब के बारे में अगर बात करूंगा तो इट इज एसोसिएटेड विद परसेप्शन, रिकॉग्निशन, ऑडिटरी स्टिमुलाई, मेमोरी एंड स्पीच. सो यहाँ पे ना दो इंपॉर्टेंट हिस्से भी होते हैं जो मैं यहाँ पे मेंशन करना चाहूंगा, विच इज कॉल्ड एज ब्रोकास एरिया एंड वर्निक्स एरिया. ठीक है, ब्रोकास एरिया और वर्निक्स एरिया ऐसे यू नो ऐसे पर्टिकुलर एरियाज है which are present in this region of the brain. ठीक है, ये जो पूरा sagittal section है brain का, उसके अंदर ये लोग present होते हैं, and they are also responsible for auditory and visual reflexes. They are also responsible for movement, understanding, critical thinking and all of that are very very important. At the same time, parietal lobe के बारे में अगर बात करूँ तो it is associated with sensory perception, integration such as touch, pressure, temperature. Important for understanding and spatial orientation, कि आप कहाँ पे हो, कैसे हो, movement, coordination, information processing. Occipital lobe is responsible for vision. ठीक है, देखने में काफ़ी important है. So मतलब अलग अलग areas brain के अलग अलग काम already उन्होंने distribute कर दिए हैं. So मतलब frontal के बारे में बात करो तो कुछ set of functions वो perform कर रहा है, पैराइटल लोब के बारे में बात करूँ तो कुछ सेट ऑफ फंक्शंस वो परफॉर्म कर रहा है, अगर मैं ऑसिपिटल लोब के बारे में बात करूँ तो वो कुछ और फंक्शंस परफॉर्म कर रहा है. मतलब क्या, जो ब्रेन के सारे फंक्शंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा यू नो डिवाइडेड है. राइट, नाउ कमिंग टू द थर्ड पार्ट ऑफ द फोर ब्रेन. यू रिमेंबर देर आर थ्री पार्ट्स इन द फोर ब्रेन. एक ऑल्फैक्ट्री लोब था, सेरिब्रम था जो हम लोगों ने देखा, एंड थर्ड इज कॉल्ड एज डायन्सेफेलॉन. जो डायन्सेफेलॉन है ना गाइस, वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड है. ठीक है, एक होता है एपिथैलेमस, दूसरा होता है थैलेमस एंड तीसरा होता है हाइपोथैलेमस. जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, बिकॉज थोड़ा सा ये इमेजिन करने को डिफिकल्ट जा सकता है, इसके वजह से आई ऑलवेज टेल माई स्टूडेंट्स टू इमेजिन दिस इज लाइक अ काइंड ऑफ अ स्क्वायर बॉक्स. इट इज नॉट लाइक दैट, ओके, इट इज फॉर जस्ट फॉर रिप्रेजेंटेशन एंड अंडरस्टैंडिंग, याद रखने के लिए बता रहा हूँ. ठीक है, सो एपिथैलेमस इज द रूफ. ओके, ये वॉल जो है ना, ये डब्बे के जो वॉल है ना, उसको आप बोलते हो थैलेमस, एंड जो इसका बेस है ना, बेस, उसको बोलते हो हाइपोथैलेमस, जस्ट फॉर रिमेंबरिंग. एंड पूरे स्ट्रक्चर को आप बोलते हो डायन्सेफेलॉन. राइट, तो डायन्सेफेलॉन जो है वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड है. अपर रूफ को क्या बोलोगे? एपिथैलेमस बोल दोगे. बेस को क्या बोलोगे? हाइपोथैलेमस बोल दोगे. और जो वॉल्स है उसको आप क्या बोलते हो? थैलेमस बोलते हो. ठीक है, नाउ वन थिंग वी हैव टू अंडरस्टैंड अबाउट वेंट्रिकल्स. अभी तक हम लोगों ने ये समझा कि वेंट्रिकल्स होता क्या, दे आर हॉलो स्पेसेस. ओके, हॉलो स्पेसेस प्रेजेंट है. अभी हॉलो स्पेसेस जो है ऐसे ना, फोर ब्रेन जो अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं, वहाँ पे ना एकदम बीचों बीच सेरिब्रम में दो वेंट्रिकल्स होते हैं बाजू बाजू में. ठीक है, दो वेंट्रिकल्स होते हैं बाजू बाजू में, विच आर कॉल्ड एज ए लैटरल वेंट्रिकल्स. ठीक है, विच आर कॉल्ड एज ए लैटरल वेंट्रिकल्स. सो इफ यू सी हियर दिस रीजन, this region, these are called as the lateral ventricles. ठीक है, सो ये पूरा हिस्सा है ना बाजू बाजू में, इसके जिस उसको क्या नाम दिया है मैंने? lateral ventricle. सो ना दीज लैटरल वेंट्रिकल्स विच आर प्रेजेंट, दे आर कनेक्टेड टू वन मोर वेंट्रिकल विच इज कॉल्ड एज द थर्ड वेंट्रिकल. बात को समझो मतलब है कैसा वो, कि इट इज समथिंग लाइक दिस. सी देर इज, मान लो ये एक वेंट्रिकल है. ठीक है, ये लैटरल वेंट्रिकल है. ठीक है, अब ये लैटरल वेंट्रिकल जो रहेगा ना, ये और एक वेंट्रिकल से कनेक्ट हो जाएगा. ठीक है, ये और एक वेंट्रिकल से कनेक्ट हो जाएगा. सो दीज आर कॉल्ड एज लैटरल. लैटरल क्यों बोले? बिकॉज बाजू बाजू में है, और वो कनेक्ट किससे हो रहा है? तो थर्ड वेंट्रिकल से कनेक्ट हो रहा है. द थर्ड वेंट्रिकल इज कॉल्ड एज द डायोसील. ठीक है, क्या बोलेंगे उसको? डायोसील. लैटरल वेंट्रिकल इज द फर्स्ट एंड द सेकेंड वन.
तो थर्ड वेंट्रिकल उसके नीचे है, विच इज कॉल्ड एज अ डायोसील. अभी ना इनके बीच में कनेक्शन है, सुनो जरा बात को सुनो. ये दोनों वेंट्रिकल, ये जो तीसरा वेंट्रिकल उसके बीच में, कैन यू सी दिस जो मैं अभी हाईलाइट कर रहा हूँ, देयर इज अ कनेक्शन. इट इज अ स्मॉल ट्यूब एंड दैट ट्यूब इज कॉल्ड एज फोरामेन ऑफ मोनरो. क्या बोलेंगे हम उसको, फोरामेन ऑफ मोनरो. सो फोरामेन ऑफ मोनरो क्या करता है, लैटरल वेंट्रिकल्स को थर्ड वेंट्रिकल के साथ कनेक्ट कर देता है. सिंपल, थर्ड वेंट्रिकल से कनेक्ट कर दिया. तो थर्ड वेंट्रिकल के साथ जब कनेक्ट करते हैं तो जो कनेक्शन है उसको आप बोलते हैं फोरामेन ऑफ मोनरो. ठीक है ना. एपिथैलेमस, ठीक है, जो रूफ है, रूफ, ठीक है, इज अगेन हैज टू कंपोनेंट्स. वन इज कॉल्ड एज द कोरोइड प्लेक्सस. डू यू रिकलेक्ट व्हाट वाज द फंक्शन ऑफ कोरोइड प्लेक्सस माय डियर स्टूडेंट्स? याद करो जरा, याद करो. यस, CSF. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मेशन ऑफ CSF. ठीक है. एंड एट द सेम टाइम जो पीनल ग्लैंड होता है, ये एक दूसरा कॉम्पोनेंट है. सर ना, वॉट इज पीनल ग्लैंड? पीनल ग्लैंड इज द वेरी स्मॉल ग्लैंड विच इज प्रेजेंट इन द एपिथैलेमिक एरिया. ठीक है ना. ये एपिथैलेमस के एरिया में ये जो ग्लैंड प्रेजेंट है, मेनली दो हार्मोन रिलीज करता है. ठीक है, सबसे पहला है मेलाटोनिन एंड दूसरा है सेरोटोनिन. मेलाटोनिन इज एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल फॉर स्लीप. ठीक है, पूरे स्लीप को कंट्रोल करता है, नींद आ रहा है नहीं आ रहा है. तो सारा का सारा जो हो, वो जो जो रेगुलर रिदम है आपके स्लीप का, वो मेलाटोनिन कंट्रोल करता है. और सेरोटोनिन क्या है, सेरोटोनिन क्या है? सेरोटोनिन इज नॉर्मल, नो नॉर्मल रेगुलर एक्टिविटीज. ठीक है, नॉर्मल मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने का काम सेरोटोनिन करता है. ठीक है, सेरोटोनिन इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू नो इमोशंस. इमोशंस में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हार्मोन कहलाता है ये. सो मेलाटोनिन एंड सेरोटोनिन आर द टू इंपॉर्टेंट हार्मोन्स विच आर रिलीज्ड बाय द पीनल ग्लैंड. द क्वेश्चन माइट कम, वेयर इज द पीनल ग्लैंड लोकेटेड? द आंसर इज एपिथैलेमस. बात समझ में आ रहा है ना? मैंने मैंने देखो, मैंने एपिथैलेमस के बारे में बात किया, मुझे अभी क्या समझना है? तो आई हैव टू अंडरस्टैंड द लैटरल वॉल्स विच आर कॉल्ड एज थैलेमस. लैटरल थैलेमस का फंक्शन क्या पता है? देर आर डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द ब्रेन जो कनेक्टेड टू ईच अदर बाय RAS. नाउ व्हाट इज RAS? RAS इज अ टाइप ऑफ अ सिस्टम विच इज कॉल्ड एज रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम. ठीक है, एक टाइप का सिस्टम है जो कनेक्ट करता है आजू बाजू के ब्रेन के सारे हिस्सों को. ठीक है, अभी देखो मैंने ना लैटरल वेंट्रिकल के बारे में बात किया, देखो यहाँ पे मैंने थर्ड वेंट्रिकल के बारे में बात किया. इस इधर ना इधर और एक वेंट्रिकल है. ठीक है, और एक वेंट्रिकल है. दिस वेंट्रिकल इज कॉल्ड एज अ फोर्थ वेंट्रिकल विच इज कॉल्ड एज अ मेटासील. ठीक है, थर्ड वेंट्रिकल क्या था? इसको डायोसील बोला था, इसको लैटरल वेंट्रिकल बोला था, इसको मेटासील बोल दिया है. सो नाउ ये कनेक्शन दिख रहा है कि कनेक्शन डायोसील और मेटासील, दैट कनेक्शन दैट ट्यूब इज कॉल्ड एज डक्ट ऑफ सिल्वियस और आइटर. ठीक है, वेंट्रिकल्स का पूरा कॉन्सेप्ट ही अलग है गाइस. वेंट्रिकल्स के अंदर से क्या फ्लो हो रहा है? वेंट्रिकल्स के अंदर से क्या फ्लो? यस, CSF फ्लो हो रहा है. ठीक है, CSF है तो जो सीधा स्पाइनल कॉर्ड में भी जाता है. फंक्शन तो हम लोगों ने ऑलरेडी उसका बात कर लिया है. सो मतलब क्या कि लैटरल वेंट्रिकल है फोरामेन ऑफ मोनरो, डायोसील, डायोसील है, डायोसील को सिल्वियस जो आइटर कनेक्ट करता है, इट इज गोइंग टू कनेक्ट द मेटासील. सो दीज आर द फोर वेंट्रिकल्स इन लाइन. ठीक है, ये इसके अंदर क्या भरा है? तो CSF भरा हुआ है. ठीक है, बिफोर मूविंग ऑन, आई वुड लाइक टू ऑल्सो इंट्रोड्यूस अबाउट आवर कोर्सेज एट स्टडी लाइफ. सो डिफरेंट नीड्स ऑफ द स्टूडेंट्स हैव बीन केटर्ड हियर. सो अगर मान लो कि आपको एक फुल कोर्स करना है जो IIT JEE दैट इज इंजीनियरिंग के लिए, मेडिकल एंट्रेंस के लिए नीट है, MST CET, अगर आपको ऐसा फुल कोर्स करना है तो कॉस्ट ऑफ दिस कोर्स इज ₹10,000. और अगर आपको मान लो कि आपको आपने कुछ पढ़ाई किया है, उसको आप अभी इवेल्युएट करना है, असेसमेंट रखना है, उसको आपको टेस्ट देखना है कि वेयर डू यू स्टैंड, हाउ मच हैव यू बीन प्रिपेयर्ड, वेयर आर द मिस्टेक्स, व्हाट आर द मिस्टेक्स यू आर डूइंग, कौन सा कॉन्सेप्ट आपका वीक है, कौन सा कॉन्सेप्ट आपका लैकिंग है, उसके लिए वी हैव टेस्ट सीरीज विच कवर्स IIT JEE, नीट एंड MST CET एट जस्ट ₹999. We also have chapter-wise micro courses. If you have some doubt in one chapter or two chapters, so you want to just specifically cover the concepts of that one or two chapters, we also have micro courses which covers again engineering, medical and state exam, state entrance exam, which is for just ₹99. I'll highly recommend you to check these courses and I'm sure that they will be benefiting you. मूविंग ऑन, जैसे कि मैंने ये डायग्राम आपको बताया, ठीक है, अभी बता दिया है. तो वेंट्रिकल्स के बारे में देखो, लैटरल वेंट्रिकल है, लैटरल वेंट्रिकल है, लैटरल वेंट्रिकल अगेन ये जो इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन इज दैट इज फोरामेन ऑफ मोनरो. ठीक है, वो जो इंटरवेंट्रिकुलर फोरामेन है किसको कनेक्ट कर रहा है? देखो थर्ड वेंट्रिकल को कनेक्ट कर रहा है, एंड थर्ड वेंट्रिकल फोर्थ वेंट्रिकल को कनेक्ट कर रहा है विद द हेल्प ऑफ सेरिब्रल एक्वेडक्ट और एक्वेडक्ट ऑफ सिल्वियस. बराबर है, बराबर. एंड देन फाइनल गोज टू द सेंट्रल कैनल. कैन यू सी दिस? सेंट्रल कैनल कहाँ पे जाने वाले? इट्स गोइंग टू गो टू द स्पाइनल कॉर्ड. यस माय डियर स्टूडेंट्स, सो देखो कैसा है,
lateral ventricle connection. Then there is third ventricle is diocele. Then again connection, and then there is metacele, and then there is central canal. So this is interventricular foramen, or also called as foramen of Munro. Diocele and metacele again is what is called a cerebral aqueduct or aqueduct of Sylvius. In metacele se aage connection aur bhi hai jo hum log abhi discuss karne wale hai thodi der mein. So matlab kya ki ye aisa pura passage jiske andar se CSF flow hota hai. Abhi hum logon ne kya kiya, hum logon ne epithalamus ke bare mein baat kar liya, hum logon ne thalamus ke bare mein baat kiya. Abhi importantly hum log ko uske base ke bare mein baat karna hai. Kya aapko recollect ho sakta hai base kya tha? बेस का नाम क्या था? ऐसा स्क्वायर बॉक्स हम लोगों ने बनाया था, जिसको एपिथैलेमस बोला था, इसको थैलेमस बोला था, इसको यस वेरी गुड हाइपोथैलेमस बोल दिया था. हाइपोथैलेमस इज द फ्लोर ऑफ डाइसेफेलॉन. इट मेंटेन्स होम्योस्टेसिस, दैट इज इक्विलिब्रियम. बॉडी का जो इक्विलिब्रियम स्टेट है वो मेंटेन करता है, एंड इट इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल टू बिहेवियर कंट्रोल. अदर द वे यू रिएक्ट, द वे यू बिहेव, ऑल ऑफ दैट थिंग्स आर कंट्रोल्ड बाय द हाइपोथैलेमस. हाइपोथैलेमस इज द वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ द एंटायर नर्वस सिस्टम. सबसे पूरा नर्वस सिस्टम का सबसे इंपॉर्टेंट, अगर कोई इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा तो हाइपोथैलेमस है. एक ही वजह उसके पीछे, बिकॉज इट इज अ लिंक बिटवीन नर्वस एंड एंडोक्राइन. ठीक है, हार्मोनल लेवल पे भी कंट्रोल करता है, केमिकल जो लेवल पे कंट्रोल कर रहा है, साथ ही साथ न्यूरोनल लेवल पे भी कंट्रोल करता है. सो नर्वस एंड एंडोक्राइन दोनों सिस्टम्स को पैच करने का काम हाइपोथैलेमस का होता है. इसके सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ये ब्रेन का. ठीक है, क्या क्या रेगुलेट करते हैं, तो every other thing is regulated by hypothalamus. You mention and you have it like that. So kuch to mention few, definitely we are going to discuss, it is going to look after heart rate. See, heart ka beating is not directly under the control of the brain, right? Because heart is myogenic. But jo rhythm hai uska, theek hai, jo cardiovascular center hai, that is looked upon, because see different hormones are responsible to increase or decrease the heart rate, right? So heart rate ko regulate kar sakta hai, blood pressure, respiratory rate, temperature, water balance, hunger, thirst, sleep, fatigue center भी है. सो भूख लगा है, प्यास लगा है, नींद आ रहा है, थक गए हो, तो ये सारा सेंटर भी हाइपोथैलेमस के पास, और वो कंट्रोल करता है. हाइपोथैलेमस के पास एक और एक फंटेस्टिक सिस्टम प्रेजेंट है, जिसको आप बोलते हैं लिम्बिक सिस्टम. लिम्बिक सिस्टम सर, लिम्बिक सिस्टम में कौन से कॉम्पोनेंट है? वी हैव हाइपोथैलेमस, वी हैव अमेगडाला, हिप्पोकैम्पस, एपिथैलेमस एंड थैलेमस. सो इन शॉर्ट पूरा डाइसेफेलॉन प्लस दो कंपोनेंट्स और ऐड हो गए हैं, अमिगडाला एंड हिप्पोकैम्पस. ये सारे मिला के अपने को लिम्बिक सिस्टम बनाते हैं. सर लिम्बिक सिस्टम है क्या? लिम्बिक सिस्टम एक ऐसा एरिया है ब्रेन का स्टूडेंट, जिसके अंदर इमोशंस आप कंट्रोल करते हो. इमोशंस एक्सप्रेस करना है, रोना है, नहीं रोना है, हंसना है, ऑल ऑफ द इमोशंस आर बीन कंट्रोल्ड बाय द लिम्बिक सिस्टम. मोटिवेशनल रिएक्शन, यू गेट मोटिवेटेड वाइल लुकिंग एंड वॉचिंग एट सम वीडियोज, यू फील वेरी पम्प्ड, यू वॉन्ट टू डू दैट वर्क, यू वॉन्ट टू कम्प्लीट दैट वर्क, ऑल ऑफ दैट इज टेकन केयर बाय the motivational, that is the limbic system. So motivational reactions bhi limbic system control karta hai. Abhi dekho, epithalamus ka upward region pe pineal gland tha aur choroid plexus tha, waisi hypothalamus ka downward projection pe there is what is called as pituitary gland. Pituitary gland ke bare mein hum log abhi zyada discuss nahi karenge, because jo hormonal part hai is chapter ko, usme sirf aur sirf pituitary hi zyada discuss karna hai. You just remember right now for the moment that pituitary gland is called as the master endocrine gland. Sare body ke jo endocrine glands hai usko control karne ka kaam pituitary gland karta hai. So pituitary gland ka jo location hai jahan se wo originate hota hai wo hypothalamus hai. Pineal gland ka jo origination hai wo hai epithalamus. Choroid plexus ka jo origination hai wo again epithalamus hai. So this is all about what is called as diencephalon. Now coming to the next part, which is called as the midbrain, my dear students. Midbrain ka kaam kya hai? Abhi suno zara. Theek hai. Midbrain is this. Can you see the diagram? Jo jitna hissa midbrain, you know, highlighted hai. Can you see this? Theek hai. This is the midbrain. Now midbrain exactly kahan pe located hai? So it is located between the diencephalon and the pons veroli. Theek hai sir, pons veroli kya hai? Pons veroli is the part of the hindbrain. Theek hai. Diencephalon aur pons veroli ekdum beecho beech hai. सेरिब्रल एक्वेडक्ट विच इज कनेक्टिंग द थर्ड एंड द फोर्थ वेंट्रिकल. अभी हम लोगों ने वेंट्रिकल्स के बारे में बात किया, तो सेरिब्रल एक्वेडक्ट मिड ब्रेन के अंदर प्रेजेंट है. मिड ब्रेन के पास दो पार्ट्स हैं, रिकलेक्ट, गो बैक याद आएगा कुछ. फोर ब्रेन के तीनों हिस्से देख लिए, मिड ब्रेन में दो हिस्से थे, क्रूरा सेरिब्री एंड कॉर्पोरा क्वाड्रा जेमिना. अगर याद रहेगा तो क्रूरा सेरिब्री एंड कॉर्पोरा क्वाड्रा जेमिना मिलकर मिड ब्रेन बनाते हैं. उसमें का जो कॉर्पोरा क्वाड्रा, क्वाड इज फोर, तो मतलब इसका छोटा छोटा चार अलग अलग पार्ट्स है, वो दो हिस्सों में डिवाइडेड. फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग आई एम राइट ड्रॉइंग इट लाइक दिस, सिर्फ समझने के लिए मैं ऐसा बना रहा हूँ. ठीक है,
इसका जो ऊपर वाला एरिया है उसको आप बोलते हो सुपीरियर, इसका नीचे वाला एरिया इसको आप इंफीरियर बोलते हो. सो द सुपीरियर रीजन ऑफ द कॉर्पोरा क्वाड्रा जेमिना इज कॉल्ड एज द सुपीरियर कॉलिक्यूला. यस, एंड जो इंफीरियर रीजन ऑफ द कॉर्पोरा क्वाड्रा जेमिना इज कॉल्ड एज इंफीरियर कॉलिक्यूला. सर वाई हैव यू ड्रॉन फोर? बिकॉज दे आर क्वाड. सो देर फोर डिफरेंट स्मॉल स्मॉल ऑर्गन्स विच आर प्रेजेंट, टू अपर साइड टू लोअर साइड, टू आर कॉल्ड एज सुपीरियर, टू आर कॉल्ड एज इंफीरियर. Superior colliculi is responsible for the movement of head in response to visual stimulus. देख के अगर आप you know, आपका मुंडी हिलाते हो तो वो superior colliculi उसके लिए जिम्मेदार है. And inferior colliculi is responsible for movement of head in response to auditory stimulus. सुन के अगर आप turn करते हो तो उसके लिए inferior colliculi है. So अगर मान लो आपके parents ने आपको you know बुलाया तो आप सुन के मुंडी टिल्ट करोगे कि वहाँ भाई कहाँ से आवाज आ रहा है. और अगर आप कुछ देख के यू नो वहाँ पे मान लो लेफ्ट साइड में बहुत ज़्यादा क्रैकर बर्स्टिंग हो गया तो अचानक से कुछ तो हो रहा है. सो यू विल जस्ट सी एंड देन यू विल टर्न टिल्ट योर हेड. दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज विजुअल रिफ्लेक्स विच इज टेकन केयर बाय सुपीरियर कॉलिक्यूलाई. एंड अगर सुन के अगर आप कुछ रिएक्शन देते हो तो दैट इज कॉल्ड एज इन्फीरियर इन्फीरियर कॉलिक्यूलाई विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर योर ऑडिटरी रिफ्लेक्स. क्रूरा सेरेब्री जो है, क्रूरा सेरेब्री इज एक्चुअली द टू थिक फाइबरस ट्रैक. ठीक है, दो ऐसा थिक फाइबरस ट्रैक है जो कनेक्ट करता है सेरिब्रम को और बाकी सारे ब्रेन को. तो सेरिब्रम को बाकी सारे ब्रेन के साथ कनेक्ट करने का जिम्मेदारी क्रूरा सेरिब्री का होता है. ठीक है, इसके अंदर मिड ब्रेन के अंदर एक इंपॉर्टेंट नोट है जो मैं आपको बताना चाहूंगा, दैट द मासेस ऑफ द ग्रे मैटर आर स्कैटर्ड विद इन द व्हाइट मैटर. ठीक है, मतलब व्हाइट मैटर है उसके अंदर ग्रे मैटर के स्पॉट्स है. नाउ दिस एरिया इज व्हाट इज कॉल्ड एज द रेड न्यूक्लियस. समझा मैं क्या बोल रहा हूँ, समझा मैं क्या बोल रहा हूँ. सो यू हैव व्हाइट मैटर आउटसाइड लिटिल बिट एंड यू नो पैचेस ऑफ स्मॉल स्मॉल ग्रे मैटर. आई होप यू रिमेंबर व्हाट इज ग्रे मैटर एंड व्हाइट मैटर, साइटॉन्स एंड एक्सॉन्स. सो देयरफॉर इसको, इस रीजन को जो मिड ब्रेन में है उसको आप बोलते हो रेड न्यूक्लियस. व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ इट? इट इज रिस्पॉन्सिबल टू कंट्रोल मसल पोस्चर एंड टोन. ठीक है, पोस्चर कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है, मसल का टोन रेगुलेट करता है. डू यू नो देयर इज ऑल्सो कॉल्ड एज मसल मेमोरी. So all of these things are controlled by the red nucleus. Okay, now coming to the last part of the brain, which is called as the hind brain. Okay, so again, जो highlighted part है, that is what is called as the hind brain. Hind brain के जैसे कि मैंने बताया कि तीन हिस्से हैं. One is called as pons, another is called as medulla, and third is called as cerebellum. So pons जो है, medulla जो है, सर तीनों मिलाकर hind brain बनाते हैं. Cerebellum is the second largest part of the brain. Can you recollect what was the first? What was the first? Yes, cerebrum. So cerebrum accounts to about 85% of the total human brain. Cerebellum accounts to about 11% of the total human brain. So it is the second largest part of the human brain. Abhi cerebellum ye hai, iske andar can you see there are some impressions aisa tree like pattern, and this tree like pattern is what is called as arbor vitae or arbor vitae, which is also called as tree of life. Usko aap kya bolte ho? It is also called as tree of life. ठीक है, अब क्या फंक्शन क्या है सेरिबेलम का? इट इज गोइंग टू मेंटेन इक्विलिब्रियम, बॉडी पोस्चर, बैलेंसिंग, वॉलंटरी मूवमेंट्स एंड ऑल ऑफ दैट. सो ऑल वॉलंटरी मूवमेंट जैसा क्या वॉकिंग हो गया, रनिंग हो गया, ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर कंट्रोल्ड बाय द सेरिबेलम. एंड साथ ही साथ सेरिबेलम सबसे इंपॉर्टेंट काम करता है, दैट इज रिस्पॉन्सिबल टू मेंटेन द बैलेंस एंड इक्विलिब्रियम. पोस्चर, आप यू नो वी आर बाइपेडल राइट, वी आर नॉट क्वाड्रापेडल, वी आर बाइपेडल. सो वॉकिंग यू नो एंड स्टेबल वॉकिंग, इक्विलिब्रियम मेंटेन करना, बॉडी का पोस्चर इरेक्ट रहना, ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर लुक्ड अपॉन बाय सेरिबेलम. मेड्यूला इज द सेकेंड पार्ट ऑफ द हाइंड ब्रेन, विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा. ठीक है, पॉन्स इज एक्चुअली पॉन्स वॉट इज कॉल्ड एज वर्वली. सो मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा विल कंटिन्यू फर्दर एज अ स्पाइनल कॉर्ड. दिस ओके कंटिन्यू अहेड ऑफ द स्पाइनल कॉर्ड, विल डिस्कस स्पाइनल कॉर्ड इन द नेक्स्ट लेक्चर. बट राइट नाउ मेड्यूला इज एक्चुअली, देखो मेड्यूला में थोड़ा सा चेंज है. मैंने याद है मैंने आपको ये बताया था कि आप याद रखो कि ब्रेन में सेरिब्रम में कैसा था, सेरिब्रम में कैसा था कि जो ग्रे मैटर था वो बाहर था और जो व्हाइट मैटर था वो अंदर था. ठीक है, यहाँ पे देखो उल्टा हो गया, यहाँ पे उल्टा हो गया. ग्रे मैटर इज इनसाइड एंड व्हाइट मैटर इज आउटसाइड, तो द शिफ्टिंग हैपेंस. ठीक है, बिकॉज ब्रेन के अंदर सेरिब्रम के अंदर एग्जैक्टली उल्टा था, ग्रे मैटर जो था वो बाहर था, व्हाइट मैटर जो था वो अंदर था. बट जब मैं मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा के बारे में बात करता हूँ तो वहाँ पे ग्रे मैटर अंदर है और व्हाइट मैटर क्या है, बाहर है. नाउ मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा इज वेरी फेमस एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ऑर्गन और द पार्ट ऑफ द
brain, which is responsible to control the involuntary functions. So students, what is involuntary function? इनवॉलेंटरी फंक्शन मतलब ऐसे फंक्शन जो हम लोग कंट्रोल नहीं करते, ठीक है, हम लोग कंट्रोल नहीं करते उसको आप बोलते हो इनवॉलेंटरी फंक्शंस. ना हम लोग कंट्रोल नहीं करने वाले कौन से फंक्शन है, कैन यू से? देर इज सर्क्यूलेशन, यस, देर इज ब्रीदिंग, ओके, देन देर इज यू नो ऑल द मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, यॉनिंग, स्नीजिंग, कफिंग, ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर अगेन इनवॉलेंटरी, वी डू नॉट कंट्रोल देम. ठीक है, ब्रीदिंग हम लोग कंट्रोल नहीं करते, हम लोग सर्कुलेशन भी अपना सर्कुलेशन अपना हमारा कंट्रोल नहीं करते. सो ऑल इनवॉलेंटरी फंक्शन, डाइजेशन वी डोंट कंट्रोल, सो ऑल ऑफ दीज इनवॉलेंटरी फंक्शंस आर टेकन केयर बाय मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा. ठीक है, सो जैसा वॉलेंटरी फंक्शंस के लिए कैसा है, सेरिबेलम है, वैसे इनवॉलेंटरी फंक्शंस के लिए मेड्यूला है. बात समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूँ? सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर जनरली कॉन्स्टिट्यूटिंग द एंटायर वर्किंग ऑफ वॉट इज कॉल्ड एज इनवॉलेंटरी मेड्यूला ऑब्लॉन्गेटा. ठीक है, ना अंडरस्टैंड द कैविटी ऑफ द मेड्यूला. ठीक है, मेड्यूला के अंदर स्पेस है विच इज कॉल्ड एज द मेटासील, यू रिमेंबर वेंट्रिकल. ठीक है, वेंट्रिकल. ना दिस वेंट्रिकल और द मेटासील रूफ हैज कोरॉइड प्लेक्सस, कोरॉइड प्लेक्सस विच सिक्रीट सी एस एफ, यस, एंड इट हैज थ्री ओपनिंग्स फॉर द रिलीज ऑफ द सी एस एफ. सी गाइज, ना मान लो कि सी एस एफ यहाँ पे पूरा फ्लो हो रहा है, एवरी वेयर इट इज गेटिंग फ्लो. ठीक है, बट इट हैज टू ऑल्सो गो डाउनवर्ड्स, बिकॉज पता है सी एस एफ कहाँ कहाँ पे जा रहा था. इट वॉज गोइंग इन द वेंट्रिकल्स एंड इट वॉज गोइंग द सेंट्रल कैनाल विच इज इन द स्पाइनल कॉर्ड. सो भाई स्पाइनल कॉर्ड में जाने के लिए रास्ता तो चाहिए, वो रास्ता कौन देता है पता है? इट दैट रास्ता इज गिवन बाय पेयर ऑफ फोरामेन ऑफ लुश्का एंड फोरामेन ऑफ मैजेंडी. मतलब तीन रस्ते हैं सी एस एफ को ब्रेन के बाहर पढ़ने के लिए, तीन रस्ते हैं. ठीक है, उसमें से तीन रस्ते में से दो रस्तों का नाम है पेयर, मतलब दे आर इन टू, फोरामेन ऑफ लुश्का एंड वन इज कॉल्ड एज फोरामेन ऑफ मैजेंडी. So there are three different, you can say, highways by which the CSF, which is present in the ventricles of the brain, can enter and can go out to the spinal cord. Okay? Now, this is what we have studied all about the human brain. We studied the central nervous system in detail. हम लोगों ने ब्रेन के बारे में पूरा पढ़ लिया है, तीनों पार्ट्स हम लोगों ने ब्रेन के बारे में पढ़ लिए हैं, हम लोगों ने इन डिटेल हर एक चीज़ अच्छे से समझी हुई है. At with this, the part of the brain is finished. In the next lecture, we will be starting with what is called a spinal cord, and we will understand spinal cord in the same depth, right? I would definitely recommend you to please visit our courses. You know, have a glance at them, check them out, visit our full courses, test series, or micro courses. I'm sure you're going to definitely like it. And if you like this video, please don't please consider subscribing to our channel. Please like our video, share our video. If you have any kind of doubts, please feel free to comment in the comment section. We'll definitely reply you back. And with this, I'll see you in the next module of the control and coordination. Till then, stay safe. All the very best. Keep studying and subscribe to Study Life.